तो एवरीवन, मैं आपके सामने ये अनबॉक्सिंग वीडियो लेकर आई हूँ। सबसे पहले मैंने रेमेल का ये काजल खरीदा, ये बाय वन गेट वन फ्री था। उसके बाद मेबलिन का ये सुपर स्टे लिपस्टिक खरीदा, इसका शेड 30 था। बहुत ही प्यारी लिपस्टिक था, मैंने ट्राई भी करके देखा। देखिए कैसा लग रहा है, आप बताइएगा जरूर कमेंट में। उसके बाद मैंने मेबलिन का ये आई शेडो पैलेट भी खरीदा। उसके बाद फिर मैंने रेमेल का आई लाइनर खरीदा, ये ग्रीन कलर का था, थोड़ी ग्लिटरी था, बहुत ही प्यारा इसका शेड था, टेक्सचर था। तो मैंने ट्राई भी किया। जरूर बताइएगा आप कमेंट में कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी, और एक लाइक तो जरूर बनता है। और थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियोस, थैंक यू सो मच।